Hi guys, I am going to talk some sentences about sound of the body. So let's start. मुबश्शिर को बहुत ज़्यादा छींक आ रही है. मुबश्शिर इज स्नीजिंग अ लॉट. मुझे बहुत ज़्यादा छींक आ रही है. आई एम स्नीजिंग अ लॉट. मंसूर खांस रहा था. मंसूर वॉज कफिंग. वही लोग खांस रहे थे. दे वर कफिंग. शाहरुख खाना खाने के बाद डकार लेता है. शाहरुख बेल्स आफ्टर ईटिंग द फूड. हम लोग खाना खाने के बाद डकार लेते हैं. वी बेल्च आफ्टर ईटिंग द फूड. क्लास में री मत छोड़ो. डोंट फाट एट द क्लास. फूंक मारकर मोमबत्ती बुझा दो. ब्लो आउट द कैंडल. अजहर जोर जोर से खर्राटे ले रहा था. अजहर वॉज स्नोरिंग लाउडली. वही लोग जोर जोर से खर्राटे ले रहे थे. दे वर स्नोरिंग लाउडली. मंसूर अपना दांत किटकिटा रहा था. मंसूर वॉज ग्राइंडिंग द टीथ. मैं दांत किटकिटा रहा था. आई वॉज ग्राइंडिंग द टीथ. वे सब दर्द से करा रहे थे. दे वर ग्रोनिंग विद द पेन. नजर दर्द से करा रहा था. नजर वॉज ग्रोनिंग विद द पेन. मुझे रोज हिचकियाँ आती है. आई हिकअप एवरी डे. एहतशाम को रोज हिचकियाँ आती है. एहतशाम हिकअप्स एवरी डे. रेहान को चुटकी नहीं बजाना चाहिए. रेहान शुड नॉट स्नैप द फिंगर्स. तुम्हें चुटकी नहीं बजाना चाहिए. यू शुड नॉट स्नैप योर फिंगर्स. वो उंगलियां चटका रहा था. ही वॉज क्रैकिंग द नकल्स. वे लोग उंगलियां चटका रहे थे. दे वर क्रैकिंग द नकल्स. वे लोग क्लास में जमाई ले रहते हैं. दे यॉन ड्यूरिंग द क्लास. एहतशाम क्लास में जमाई लेता है. एहतशाम yawns during the class. Thanks so much to listen. If you want to more video like this, please don't forget subscribe my channel. Best of luck.